हेलो गाइस, मिकी ब्लॉग में आज सभी को स्वागत है। आप लोग उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। आज देखिए हम मिट्टू कहानी सुनाते हैं क्या किया है। आज हमारे मिट्टू पढ़ाई कर रहा है। देखिए कलम रखा है, बच्चे लोग पढ़ रहे थे ना, इसलिए ये भी जाते हैं आगे में जाके कलम छीन लेते हैं। कभी कुछ करते हैं, कभी कापी फाड़ दिया है। देखिए किस तरह देख रहा है। नहीं देना नहीं। आज क्या खाया बता दो। हैं? आज मटर खाया है, आलू खाया है ना मिट्टू? ओ मिट्टू, मिट्टू बोले, मिट्टू बोल के सुना दे। उधर देख क्या हो गया, खुजली हो रहा है। ए मिट्टू, हम तुम्हें छोड़ के चले जाएंगे कल, ठीक है? अकेले रहना, तुम बोलते नहीं हो, सुन लिया? चले जाएंगे, फिर पढ़ते रहना तुम। लो मिट्टू, बाबू, ये Have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. देखिए फाड़ दिया मिट्टू हमारे बच्चे को कापी किताब। बच्चे भी पढ़ाई छोड़ के बैठ गए हैं। आप लोग से अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा प्लीज। इस ब्लॉग को हम यहीं पर एंड करते हैं। बाय।